मिश्रा जी, हमने आज तक आपसे कुछ नहीं मांगा है, बस मेरे लिए एक छोटा सा क्यूट सा डॉगी ला दीजिए, उससे हम अपनी गाड़ी में भी लेके घूम सकते हैं। कहाँ यार मिश्रा, तू चुनिया चुनिया भाई के कुत्ता के चक्कर में पड़ी है। हमरे साथ हमरे गांव चला, इतना बड़ा एक झब्बू पाले है और इतना बड़ा शेरू पाले है। सुबेरे उठा थी 5 रोटी दूध में मिला के खाती। अगर कोनो विरोधी का भौंक दे तो गांडे फट जाता, और कोनो का काट ले तो वही राम नाम सब तो ही जाना। चुनिया भाई के कुकुर लेके घूमू, कुकुर ऐसे रखा है जैसे तोका सुरक्षा मिला है, ऐसे नहीं देखा तोका सुरक्षा देख पड़े। चला भाई, बनाई थी तोरे झब्बू खाती रोटी, हमका कुकुर चाहिए, मतलब चाहिए वो क्यूट से। आज के बाद हमसे बात ना कर ले।